हाय गाइस, आज मैं आप लोगों को ऐसा ऑप्शन बताऊंगा जिसका मुझे पता नहीं। सॉरी, मुझे पता है, आप लोगों को पता नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है अब्दुल रहीम और आप देख रहे हैं सिंगर रहीम खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अगर आप फनी वीडियो बनाते हैं तो फिर ये वीडियो आपके बहुत काम का है। आज आप लोगों को ऐसा ऐप बताऊंगा जो बगैर इंटरनेट के आप फनी वीडियो के लिए कोई भी बैकग्राउंड साउंड डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि किसी से फाइट करना या उदास होना या कुछ सोचना। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको सब कुछ बताता हूँ। तो दोस्तों, मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पर। आपने सबसे पहले जो अपना प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये जो सर्च में लिखा हुआ है यही लिखना है, कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स। इसके बाद जो ये तीसरे नंबर पे आएगा इसको आपने ऑन करना है। ऑन करके इंस्टॉल करना है। मैंने तो ऑलरेडी करके रखा है, उसका लोगो भी है, आपने चेक कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको चेक करवाता हूँ इसका। तो गैस, बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है। अगर आप इसमें से किसी को डाउनलोड करना चाहते हो तो इस लाल वाले पे दबा देना। उसके बाद अपना जो ऑटोमेटिक फोल्डर में चला जाएगा, डाउनलोड हो गई। तो दोस्तों, यही था ऑप्शन, बहुत ही सिंपल है। आप इसका इस्तेमाल करके अपनी वीडियो जो है वायरल करवा सकते हो। और दूसरा व्लॉग मैं बनाऊंगा थंबनेल के बारे में। थंबनेल यूट्यूब के लिए बहुत ज़रूरी होती है। लोग पहले देखते हैं, उस पर क्लिक करते हैं, आपको व्यूज़ मिलेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर देना ताकि आने वाले वीडियो पहले आप तक पहुँचे।